हेलो एवरीवन। तो आपको पता है कि अपन है अमरकंटक में और ये है अमरकंटक का वर्ल्ड फेमस कपिलधारा फॉल्स जो कि माँ नर्मदा नदी पर सिचुएटेड है और बहुत ही सुंदर है ये फॉल्स। और ये फॉल्स आगे चल के दूधधारा फॉल्स में कन्वर्ट हो जाता है जहाँ का पानी एकदम दूध की तरह साफ दिखता है, इसलिए उसे दूधधारा फॉल्स कहते हैं। कपिलधारा फॉल्स के बगल से एक रास्ता है जहाँ पे ट्रेवलर्स ट्रैकिंग भी करते हैं। और स्टे ट्यून फॉर द नेक्स्ट वीडियोस। अमरकंटक के सारे स्पॉट्स के वीडियोस आने वाले हैं। थैंक यू, प्लीज़ सब्सक्राइब एंड शेयर।